हेलो गाइस, हमारे यूट्यूब चैनल विलेज बॉयज क्रिएशन में आपका स्वागत है। आज देखिए बैटरी का स्टैंड बना रहे हैं। ये CO2 वेल्डिंग मारा जा रहा है बैटरी के इसमें। और आप लोग सपोर्ट करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और देखिए ये इधर शहादत वेल्डिंग मार रहा है, स्ट्रक्चर का सपोर्ट मार रहा है। और इधर मैं बैटरी का स्टैंड बना रहा हूँ। आज के लिए इतना ही।